वेलकम बैक टू बिस्मिल्लाह किचन। आई एम सैयदा राशिदा। और जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। और मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप सब रेसिपीज़ ट्राई कर रहे होंगे। मज़े की रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। आज मैं बहुत ही मज़े की और यूनिक रेसिपी लेकर आपके लिए आई हूँ। पहले भी मैं आपको काफ़ी किस्म के राइस जो हैं बता चुकी हूँ, लेकिन आज जो हम राइस बनाएंगे उन देखें आपके सामने सारे इंग्रेडिएंट्स पड़े हैं। उसमें कितने वेजिटेबल्स जाएंगी, चिकन जाएगा और ख़ूब सारे स्पाइसेस जाएंगे इसमें, और बहुत ही ज़बरदस्त जो है ना हमारी रेसिपी होने वाली है। मेरा मशवरा है कि आप हमारी रेसिपी फुल वॉच करें, कहीं पे भी स्किप मत करें, क्योंकि आज की रेसिपी है ना वो एक एक पॉइंट नोट करने वाला है। चलिए जी, पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताती हूँ। ये देखें, ये मैंने 1.5 किलो चिकन लिया है और इसको इस तरह से कटिंग करके अच्छी तरह धो के रखा हुआ है। और ये जी वेजिटेबल्स हैं, ये बंद गोभी है, इसको भी मैंने यूँ बारीक काट के रखा हुआ है। इसमें 2 वेजिटेबल हैं, एक तो ये शिमला मिर्च कटिंग करके रखा हुआ, एक ये गाजर, इन दोनों की कटिंग की हुई है। और ये है जी आलू कटिंग करके रखे हुए हैं, ये मटर हैं, ये भी छील के रखे हुए हैं। तकरीबन ये आधा किलो हैं, ये भी आधा किलो हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं ये मिलाकर ये भी आधा किलो के लगभग है। और ये जो है 2 मैंने टमाटर बड़े साइज़ के कटिंग करके रखे हुए हैं। ये अदरक है जो मैंने इसी तरह लंबा लंबा काट के रखा हुआ है। ये लहसुन है, इसको भी मैंने कलियाँ इसकी छील के रखी हुई हैं। जो सब्ज़ मिर्चें हैं ये इसी तरह साबुत जाएंगी, ये बिल्कुल भी तेज़ नहीं होती खाने में। और प्याज है जो मैंने 2 मीडियम साइज़ के, ये भी रफली काट के रखे हुए हैं। और चलें हम चलते हैं अपने बिस्मिल्लाह किचन में। चलिए जी, ये तो मैंने आपको बताया है नहीं, ये धनिया है हमारा, बड़ा ज़बरदस्त सा धनिया। इसको भी हम वेजिटेबल्स में ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। इसकी तासीर ठंडी होती है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। इसकी ज़रूरत हो ना हो, अव्वल तो इसकी ज़रूरत होती है हर हांडी में, लेकिन किसी हांडी में ग्रीन चीज़ें पहले ही काफ़ी होती हैं तो लोग समझते हैं कि इसकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसकी बेसिकल ज़रूरत इसकी होती है। क्योंकि ये जो चीज़ है ना धनिया, ये हमारी तासीर ठंडी करता है। गर्म मसालों की, गर्म चीज़ों की तासीर ठंडी करता है। इसको हर हांडी में ज़रूर ऐड किया करें, बल्कि इसकी चटनी भी बना के रखा करें घर में, और वो ज़रूर इस्तेमाल किया करें। चलिए जी, हम चलते हैं बिस्मिल्लाह किचन में। बिस्मिल्लाह पढ़ के अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आप हमारे साथ रहिएगा। चलें आ जाएँ, चलते हैं बिस्मिल्लाह किचन में। हम अपने बिस्मिल्लाह किचन में आ चुके हैं और बिस्मिल्लाह करके रेसिपी भी स्टार्ट कर चुके हैं। हमने पहले देचके में ऑयल डाला है, 1.5-2 कप ऑयल का गया, उसको हल्का सा मैंने गर्म किया है। फ्लेम अब इसमें मैंने इसका ऑन ज़्यादा कर दिया है। और ये देखें, फिर इसमें मैंने गर्म जो ऑयल में ना ये सारा चिकन ऐड कर दिया। और ये चिकन को हम करेंगे तकरीबन 10 मिनट फ्राई, और उसके बाद फिर नेक्स्ट जो भी प्रोसीजर है ना वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। चलें जी, ये देखिए माशाल्लाह से हमारा चिकन जो है वो अच्छे से जो है फ्राई हो रहा है। और इसको बस हम इतना ही फ्राई करेंगे। ये देखेंगे इसका कलर चेंज हो गया है, इसका पानी जो है वो ड्राई हो गया है चिकन का, और ये अच्छे से फ्राई हो गया। अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे दही। ये देखें, ये मैंने इसमें दही डाली, और अब इसमें ये हम लोग एक पैकेट मसाले का छोटा पैकेट लिया, ये ऐड करेंगे। और 2 टेबलस्पून नमक ऐड करेंगे। ये 2 टेबलस्पून जो भर के मैंने ना इसमें नमक ऐड किया है। और ये जो है ना ज़ीरा, ये भी 2 टेबलस्पून भर के इसमें जाएगा। और जी ये देखें, ये लाल मिर्च है, ये भी इसमें 1.5 टेबलस्पून जाएगा। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए जी, ये देखिए हमने दही में जो चीज़ें अपने स्पाइसेस मिक्स की हैं, ये दही इसमें जाएगी। इसको अच्छे से साफ़ करें। ये देखिए ये सारी दही इसमें गई। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसको चिकन को ना इसमें अच्छे से चम्मच हिलाएंगे, ताकि ये जो सारे स्पाइसेस हैं वो इसके अंदर तक चले जाएं चिकन में। और इसके बाद हम इसको ना थोड़ी देर के लिए कवर दे के रखेंगे, ताकि हमारा चिकन जो है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और आपने इस रेसिपी का नाम तो पूछा ही नहीं। इस रेसिपी का नाम है चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ राइस। ये बहुत ही ज़बरदस्त बनते हैं चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ राइस। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और हम भी खाएंगे, आपको बताएंगे कैसा टेस्ट बना। आप भी कमेंट्स में हमें बताइएगा कि इसका कैसा टेस्ट बना। चलिए जी, सिर्फ मैं 2 से 3 मिनट, जब तक ये दही का पानी नहीं ना ड्राई होता, तब तक मैं इसको कवर करके रखूँगी, और फिर मैं आपको दिखाती हूँ नेक्स्ट।
चले जी, ये देखिए, ये अब हम कवर उतारेंगे इसका। और ये देखिए, ये माशाल्लाह से हमारा चिकन जो है ना, ये अच्छे से जो ना स्टीम भी हो चुका है और फ्राई भी हो चुका है। देखिए ये आपके सामने है, कितनी अच्छी इसकी लुक आ रही है, ज़बरदस्त किस्म का ये फ्राई हो चुका है। अब इसमें नेक्स्ट जो हमने करना है इसमें, अब ये जो देखें, ये सारी चीज़ें इसमें जाएंगी। चलिए जी, ये देखिए जी, मैंने आपको सारी ये वेजिटेबल कटिंग करके दिखाई थी। प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन ऐसे ही जाएगा इसमें। ये सारी चीज़ें मैं इसमें इस पॉइंट पे डालूँगी। ये देखिए, चलिए ये सारी चीज़ें इसमें चली गई। इसको भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अब ये देखिए, चलिए जी, ये देखिए, इसमें प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन हमने डाल दिया और इसको हम करेंगे थोड़ी देर के लिए फ्राई, इन सारी चीज़ों को, ताकि ये चीज़ें भी सॉफ्ट हो जाएं और अच्छे से फ्राई हो जाए। कच्चेपन का जायका जो है वो इसका दूर हो जाए और ज़बरदस्त सा जो फ्लेवर है ये हमारे बिरयानी में आए, पुलाव में आए। ये जो चिकन वेजिटेबल पुलाव है ना, ये बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। ये चाइनीज़ पुलाव है और ये ज़बरदस्त बनता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए माशाल्लाह, ये खाने में भी बहुत ही जो है ना, स्पाइसी ज़्यादा नहीं होता। इसको ज़्यादातर ब्लैक पेपर में बनाते हैं, लेकिन हमने थोड़ा सा ना इसमें वो लाल मिर्च भी ऐड की है। ज़्यादातर लोग ब्लैक पेपर में ही बनाते हैं, लेकिन हमारे घर में थोड़ा सा तीखा खाया जाता है, इसलिए हम थोड़ी सी ना रेड मिर्च भी इसमें शामिल करते हैं। और ये जो चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ राइस है, ये इसकी फ़ाइनल लुक आप देखेंगे तो यकीन जाने आपके मुंह में भी पानी आ जाएगा। चलिए जी, मैं इसको सिर्फ 2 से 3 मिनट फ्राई करती हूँ और नेक्स्ट फिर आगे चलते हैं हम। चलिए जी, आप देखें, ये अच्छे से इसकी बुनाई हुई है और ये सारा इसका घी निकल आया, इसका मतलब है कि इसकी बुनाई हो चुकी है। ये ब्लैक पेपर 1 टेबल स्पून, 2 टेबल स्पून, एंड 3 टेबल स्पून इसमें ब्लैक पेपर गया। ये हम अपनी क्वांटिटी के हिसाब से जो है ना, इसमें स्पाइसेस ऐड कर रहे हैं और आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से स्पाइसेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए जी, अच्छे से मिक्स किया और अब इस स्टेज पे हम डालेंगे इसमें ये आलू मटर। चलें जी, ये देखिए, इसमें आलू मटर चले गए और इसमें अच्छे से इसको हमने मिक्स कर लिया। थोड़ी सी मेहनत से ये चीज़ें बनती हैं, लेकिन बनती बहुत टेस्टी हैं। और अब हम इसमें ना तकरीबन मैं इसमें 1.5 गिलास पानी का डालूँगी और इसको थोड़ी देर कवर करेंगे ताकि हमारे आलू कच्चे हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं और मटर हैं वो भी थोड़े से कुक हो जाएं। जब तक ये कुक होते हैं, हाफ़ कुक करना है इनको, तब तक मैं ना आपसे इजाज़त लेती हूँ और फिर मिलते हैं। चले जी, मैंने इसमें 1 गिलास पानी का डाला था और मैंने थोड़ी देर के लिए कवर करके रख दिया था, तो ताकि हमारे आलू थोड़े से कवर हो जाए और मसाला सारा जो है ना एक दूसरे के वेजिटेबल में और चिकन में ऐड हो जाए। अब वो पानी जो है ना कुक हो चुका है इसका। अब हम चावलों के लिए इसमें पानी डालेंगे। ये देखें, हमारे 1.5 किलो चावल हैं, उस हिसाब से मैंने पानी साइज़ करके रखा हुआ है। और ये है कि हमारे चावल जो काफ़ी देर से हम लोगों ने तकरीबन 1 घंटे से भिगो के भी रखे हुए हैं, वो वैसे भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हुए हैं, इसलिए हम पानी बहुत ज़्यादा नहीं लगाएंगे, फिर हमारे चावल बिल्कुल बैठ जाएंगे और ख़राब हो जाएंगे। और जी इस स्टेज पे हम अब इसमें ये वेजिटेबल भी ऐड करेंगे। ये देखें, ये है जी बंद गोभी और गाजर, ये भी इसमें शामिल करेंगे और इसे अच्छे से अब मिक्स करेंगे। और जी अब हम मिलेंगे आपको जब तक पानी में अच्छे से बॉयल आ जाएगा और फिर चावल डालेंगे और साथ आपको भी दिखाएंगे, ठीक है। चलिए जी, ये देखिए, हमारे जो वेजिटेबल्स हैं वो काफ़ी हद तक जो है ना सॉफ्ट हो चुकी हैं। बस हम इसी चीज़ का वेट कर रहे थे कि जो ये वेजिटेबल हैं, ख़ास तौर पे जो आलू हैं, मटर हैं, वो थोड़ी से कुक हो जाएं, तब हम चावल ऐड करें इसमें। अब वो कुछ हद तक हो चुके हैं कुक, अब इसमें चावल जाएंगे। और ये देखें,
अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए जी, चलें जी, अच्छे से मिक्स हो गए। और अब हम वेट करेंगे कि चावलों में बॉयल आए और ये पानी ड्राई हो, और अब हम आपको फाइनल लुक दिखाएं। चले जी, ये देखिए माशाल्लाह हमारे चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ जो राइस है, किस कदर माशाल्लाह इनकी अच्छी खुशबू आ रही है और ज़बरदस्त इनकी लुक भी आ रही है, आपके सामने है देखिए माशाल्लाह। और बिल्कुल अब रेडी होने वाले हैं। अब हम इसको दम पे रखेंगे। दम से पहले हम इसमें जो सब्ज़ मिर्चें हैं ना, ये हाफ़ कटिंग की हुई है मिर्चों की। ये बड़ी वाली मिर्चें हैं, ये बिल्कुल भी तेज़ नहीं होती और इनका जो फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आता है। और इस स्टेज पे अब हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। तकरीबन ये गया 1 टेबल स्पून, सॉरी सोया सॉस नहीं, चले जी वो मैंने इसमें सिरका डाला है, सॉरी मैंने सोया सॉस गलती से बोल दिया, सिरका इसमें ऐड किया है। और अब हम इसमें ना 2 टेबल स्पून ना सोया सॉस ऐड करेंगे। ये देखिए, ये माशाल्लाह ना इसकी बहुत ही अच्छी जो है ना खुशबू आ रही है। ये जितना मैंने डाला है ना, ये 2 टेबल स्पून सिरका है। अब हम इसको रखेंगे दम पे, फ्लेम करेंगे लाइट इसका बिल्कुल, और इसको कवर करेंगे, दम पे रखेंगे और मिलते हैं फाइनल लुक के साथ। चलें जी, अब हम इसका कवर करेंगे ओपन और बिस्मिल्लाह करके इसको मिक्स करेंगे। देखें माशाल्लाह किस कदर ज़बरदस्त लग रही है हमारी बिरयानी। ज़बरदस्त हमारा ना पुलाव बन चुका है, चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ पुलाव। बिरयानी मुंह से निकल जाता है क्योंकि अक्सर तो घरों में हम ज़्यादा बिरयानी बनाते हैं ना। आज हमने बनाया है चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ पुलाव। ये देखिए माशाल्लाह। अब मैं इसको ज़रा डिश में डाल के आपको दिखाती हूँ। ये जी, ये देखिए हमारे चिकन चाइनीज़ जो राइस हैं वो माशाल्लाह फुल डन हो चुके हैं और किस कदर ये देखिए ज़बरदस्त लुक है और खाने में भी माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी हैं। इनमें सारी वेजिटेबल्स भी गई हैं। और चलें जी, अब हम अपनी बहन को इजाज़त दें, कल मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़। चलें जी, ये देखिए मैंने 2 अदद मीडियम साइज़ के प्याज काट के रखे हुए हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, 1 कप ऑयल का गया है इसमें, वो गर्म हो चुका है। इसमें प्याज है, इसको प्याज को पहले हल्का सा सॉफ्ट करेंगे और फिर इसमें ना चिकन ऐड करेंगे। ऑयल हमारा पहले से गर्म है और ये झटपट से हमारा प्याज जो है ना ये फ्राई हो जाएगा और फिर इसमें नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ। चलिए जी, ये देखिए हमारा प्याज जो है इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया, पिंक पिंक कलर प्याज में आ गया है। अब इसमें हम इस स्टेज पर ना जो है ना चिकन वो फ्राई करेंगे। ये देखिए ये 1 किलो चिकन है और इसको मैंने अच्छे से वॉश करके रखा हुआ है, ये इसमें ऐड होगा। ये लें जी, ये सारा चिकन जो है इसमें गया और अब हम ना अपना जो चिकन है ना इसको अच्छे से फ्राई करते हैं। सॉरी, ये चिकन मैंने आपको किलो की रेसिपी बताई है ना, ये 1.5 किलो चिकन है क्योंकि किलो के जो स्पाइसेस हैं वो कम होते हैं और 1.5 किलो के जो होते हैं वो ज़ाहिर है वो ज़्यादा होंगे। और इसमें जो हमने ना आज घिया गोश्त बनाना है, ये बहुत ही टेस्टी बनता है घिया गोश्त। और जो हमारा घिया है वो भी तकरीबन जितना हमारा चिकन है ना इसी क्वांटिटी का ना जो है ना चिकन है, सॉरी घिया है, वो हमने ब्रीक भी काट के रख ली है, वो भी आपको दिखाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। घिए की कटिंग जो है वो भी आपको दिखाते हैं हमने किस तरह की है। पहले हम जो है ना अपना थोड़ा सा चिकन जो है ना इसको फ्राई कर लें। ये देखिए इसको तकरीबन मैं 10 मिनट फ्राई करूँगी। देखें जी, ये घिया माशाल्लाह, ये देखिए जी हमने घिए को ना इस तरह की जो कटिंग है ना इसकी की है। इसकी रफली कटिंग ठीक है, कोई नहीं, इसको तो हमने बिल्कुल जो है ना पीस लेना है और बिल्कुल जो है ना इसका जो हमने जो सालन बनाना है उसमें घिया बिल्कुल जो चिकन के साथ लगा हुआ हो वो हम लोग खाते हैं, वो ज़्यादा अच्छा लगता है।
अलग अलग से घिया नहीं अच्छा लगता। और ये हमने धनिया काट के रखा हुआ है, ये भी इसमें जाएगा। कलर देखें माशाल्लाह कैसा धनिया का लग रहा है, घिए का कैसा लग रहा है। और ये मैंने 3 अदद बड़े साइज़ के टमाटर काट के रखे हैं। ये बात पॉइंट की है कि घिया हो या टिंडे हो, इसमें जो है ना टमाटर वो ज़्यादा जाएंगे। टमाटर का टेस्ट इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है जो हमने बना के रखा हुआ है। इसमें सब्ज़ मिर्चें भी 3 अदद ऐड की हुई हैं। और ये हमारा घिया है। घिया खाना वैसे भी सुन्नत है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा सब्ज़ी है ये घिया। अक्सर मैंने घरों में देखा है कि बच्चे घिया नहीं शौक़ से खाते, पसंद नहीं करते घिया। तो इसको आप चिकन में बनाएं या बीफ में बनाएं। अगर आपको बच्चों को चिकन, मटन, बीफ कोई भी मीट पसंद है ना, आप उसमें बना के बच्चों को खिलाएं। लेकिन ये घिया ज़रूर खिलाया करें। इससे नज़र भी तेज़ होती है, इससे बाल भी अच्छे होते हैं, इससे स्किन भी अच्छी होती है माशाल्लाह से। हर तरह से ना ये जो घिया जो है ना हमारी सेहत के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। इसको आप ज़रूर खिलाया करें। हफ्ते में 1 दफ़ा तो बच्चों को ज़रूर ये घिया खिलाएं। चाहे दाल घिया बनाएं, वो भी बहुत ही टेस्टी बनता है। मैं आपको दाल घिया की रेसिपी भी दूँगी। चलें हम अपना चिकन देखते हैं। ये देखिए जो हमारा चिकन है ये कुछ थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। इस स्टेज में मैं इसमें ना ये अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी जिसमें सब्ज़ मिर्चें भी पीसी हुई हैं। ये लें जी, ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट जो है ना वो भी इसके साथ ही हम फ्राई कर लेंगे ताकि उसकी अलहदा से कच्चेपन की जो स्मेल है ना वो ना आए। मैं आपको हमेशा जब भी मैं कोई भी रेसिपी बनाती हूँ मैं आपको ये ज़रूर बताती हूँ कि अदरक लहसुन को अच्छे से फ्राई करें ताकि उसकी जो कच्चेपन की स्मेल है ना वो हमारी हांडी में ना आए। चलें इसको मैं अब इन सब चीज़ों को तकरीबन 5 मिनट के लिए ना अच्छे से फ्राई करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ। चले जी, ये देखिए हमारा चिकन जो है ये भी जो है ना सॉफ्ट भी हो गया है और ये किसी हद तक ना फ्राई भी हो गया। ये देखिए हमारा चिकन जो है ये फ्राई हो गया। इसमें हम 1 चम्मच ये देखिए ये नमक का डालेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर बाद में डालेंगे। और 1 चम्मच जो है ना ये लाल मिर्च का गया इसमें। और हम लोगों ने ये गरम मसाला बना के रखा हुआ है, ये घर का बनाया हुआ है गरम मसाला, और ये इसमें ऐड करेंगे इस टाइम। ये तकरीबन ना 1.5 टेबल स्पून है जो इसमें गरम मसाला गया। अब ये स्पाइसेस को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे चिकन के साथ ताकि ना ये हमारे स्पाइसेस का जो फ्लेवर है ना ये हमारे चिकन में अच्छे से ना चला जाए। ये देखिए चलें जी, ये देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम अब टमाटर ऐड करेंगे। ये देखें जी ये टमाटर की क्वांटिटी तो मैंने आपको बताई हुई है। अब इसमें ये टमाटर जाएंगे। टमाटरों के साथ थोड़ी देर हम फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे। इसमें ना टिंडे हो या ये घिया हो, कोई भी सब्ज़ी हो, वैसे लाल मिर्च तो ज़्यादा खानी ही नहीं चाहिए। तो लेकिन ख़ास तौर पे ये जो सब्ज़ियाँ हैं ना इसमें लाल मिर्च बिल्कुल भी तेज़ ना करें। ये सब्ज़ी ना लाइट मसाले इसमें बिल्कुल अच्छे लगते हैं। नमक भी लाइट, मिर्च भी लाइट चीज़ों से ये बने ना तो ये बहुत टेस्ट। चलें जी, ये देखें माशाल्लाह से इसकी अच्छे से भुनाई हो गई है चिकन की। मसाले भी इसमें जो हैं उनका भी जो फ्लेवर है सारा चिकन में आ चुका है और टमाटर भी हमारे बिल्कुल गल गए हैं और मसाला बन गया है। चलें अब इसमें मैं ना इस स्टेज पे पानी ऐड करूँगी। ये देखें इसमें ना पानी डालेंगे तकरीबन कोई मैंने इसमें 2.5 से 3 गिलास मैंने ना इसमें पानी के डाले हैं क्योंकि अभी हमारा चिकन जो है ना वो गलना है। ये देखें चिकन अभी जो है ना ये देखें ये बोटियाँ जो है ना इसकी ये लेग देखें ये काफ़ी बड़े हैं और ये इस तरह नहीं गलेंगे कि इसको खाली हमने वो फ्राई किया और वो गल जाए, नहीं। इसको हम पानी डालेंगे और इसमें अब हम घिया भी डाल देंगे। घिया भी डाल के फिर इन सब चीज़ों को ना हम कवर करके रख देंगे। ये देखें इसको हम कवर करके अब रख देंगे ऐसे ही, हल्का सा मिक्स करूँगी बस इसी तरह से। और अब जब मैं आपको कवर ओपन करके दिखाऊंगी इसका तो आप देखना कि घिया बिल्कुल जो है ना वो इसमें मिक्स हो चुका होगा और ये जो है ना
चलें जी, अब हम अपनी हांडी का कवर जो है ओपन करते हैं और आपको इसकी लुक दिखाते हैं। ये देखें माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त लग रहा है घिया गोश्त, और घिया भी हमारा काफ़ी हद तक टेंडर हो चुका है, और चिकन भी। ये देखें, ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है, और ये गोश्त के साथ बनाओ तो फिर तो बहुत ही मज़े की बनती है, फिर तो बच्चे भी शौक़ से खा लेते हैं। ये देखें, चलें जी, अब इसको हम थोड़ी देर के लिए इसी तरह खुला ही रखेंगे, और इसका ये पानी ड्राई होगा तो फिर इंशाल्लाह आपको ना इसकी मैं डिश आउट करके फ़ाइनल लुक देती हूँ। चलो जी, देखिए हमारी जो रेसिपी है ना, ये माशाल्लाह से जो बिल्कुल फ़ाइनल लुक होगी। देखिए ये घी इसका अलहदा हो गया, और ये अब हम इस पर ढेर सारा धनिया डालेंगे। ये देखिए माशाल्लाह हमारी जो ये खाना है ना, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है, और मैंने इसको टेस्ट भी किया। हल्का सा नमक कम था, मैंने वो इसमें हाफ़ चम्मच नमक का और डाला, उसको मिक्स किया, फिर मैंने टेस्ट किया। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आ रहा है। और ये देखेंगे इसकी फ़ाइनल लुक है, ये कितना ज़बरदस्त तैयार हुआ है। हमारा जो चिकन है वो भी इतना अच्छा टेंडर हो चुका है कि वो ये घिये के साथ जो है ना मिक्स हो गया। ये देखिए माशाल्लाह, और घिया भी बिल्कुल हमारा बिल्कुल जो है ना गल गया है, और ज़बरदस्त किस्म का घिया हमारा रेडी हो चुका है। चलें जी, अब मैं इसको डिश आउट करूँगी और आपको दिखाऊँगी, और उससे पहले मैं आपसे ये कहूँगी कि आपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको हमारे घिया गोश्त की रेसिपी कैसी लगी, और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूला करें। हमारी वीडियो पूरी वॉच किया करें, ताकि कोई ऐसा पॉइंट आपसे मिस ना हो जिससे आपकी रेसिपी सेम टू सेम ना बने। चलें जी, ठीक है, अब मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। ये देखिए जी, माशाल्लाह हमारा घिया गोश्त बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये है इसकी बिल्कुल फ़ाइनल लुक, और ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त बना है। ये खाने में भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट है। ये मैं आपके सामने इसको ट्राई करूँगी, और मैं आपको बताऊँगी कि इसका टेस्ट कैसा बना है। ये देखें, भी गर्म है बहुत ज़्यादा। माशाल्लाह से बहुत टेस्टी बना है। आप इसको ज़रूर बनाइएगा, मेरे कहने पे एक दफ़ा ट्राई ज़रूर कीजिएगा, और आपकी ये फेवरेट डिश हो जाएगी इंशाल्लाह। चले जी, अपनी बहन राशिदा को इजाज़त दें। कल तक के लिए फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।